औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर सईद अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। बहुत सारे नुस्खे, बहुत सारे डॉक्टर, हकीम हजरात, तिब्बे यूनान और जितने तिब्बे इस दुनिया में चल रहे हैं, तो आज हम आपको एक ऐसी चीज़ से आगाह करते हैं कि एक ऐसी बीमारी है जो नजरने में तो थोड़ी लगती है, छोटी लगती है, मगर वो कभी कभी जानलेवा भी बन सकती है। पागल भी हो सकता है आदमी, इससे और किस्म की बीमारियां भी पैदा हो सकती हैं। तो नाजरीन, उसके लिए फौरन यानी कि 1 मिनट में आपने उसको बंद कर देना है, उस बीमारी को ख़त्म कर देना है। तो हम आपको बता रहे हैं, ये भी बाज़ औक़ात ये होता है कि अंग्रेज़ी डॉक्टरों के पास उसका इलाज भी कम होता है, हकीम हजरात उसका इलाज भी देर पा करते हैं, बात औक़ात उससे भी नहीं होता। तो इस सूरत में हमने आपको फ़ायदे के लिए और तिब्बे यूनान से हमने इसको निकाल कर आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये मजाक वाली बात नहीं है। और तजर्बा करें, हम तो बहुत ही तजर्बा किया हुआ है, बहुत ही कारामद और सूदमंद ये नुस्खा इस्तेमाल किया हमने। आप इसको इस्तेमाल करें। जिसको बीमारी को बोलते हैं हिचकी, ये खुश्की के तौर पर हिचकी पैदा हो जाती है इंसान को। जब ये हिचकी ना छोड़े या हिचकी पैदा हो तो इस चीज को इस्तेमाल करें। हिचकी सिर्फ वो खाने पीने से अंदर हलक से गुजरेगी, हिचकी बंद हो जाएगी। बाज हजरात इस हिचकी से थोड़ी बीमारी समझकर इसको रेगा करते हैं, ये मौत की बीमारी बन सकती है। हमारे एक दो दोस्त इस हिचकी से भी चाल बसे। इस हिचकी को छोटी बीमारी न समझें, बहुत खतरनाक बीमारी है। इसका नुस्खा जरूर याद कर लें और दूसरों को भी जरूर बताएं। बड़ी इलायची जो होती है, अपना बड़ी इलायची उसको बमाए छिलका कूट ले। एक इलायची को बमाए छिलका कूट ले और आधा पाव पानी में उसको जोश देकर रख ले। जब वो सर्द हो जाए तो वो पिला दे छान कर। जब वो पिएगा अंदर जाने से हिचकी बंद हो जाएगी। कैसा बेहतरीन नुस्खा हमने बताया। अगर आप इसको इस्तेमाल ना करें या याद ना करें, ये आपकी किस्मत है। हम इंशाअल्लाह ताला ऐसे नुस्खे और कारामद नुस्खे आपको पेश करते रहेंगे। आपका ताउन चाहिए। वस्सलाम।